तो ये है एक पोर्टेबल वैक्यूम गन जो कि एकदम अमेजिंग लुक के साथ आती है। ये है टेक्नीविजन प्रो जो कि एक वैक्यूम क्लीनर विद ब्लोअर एंड कंप्रेसर है, जिसके साथ आपको इतनी सारी एक्सेसरीज एंड अटैचमेंट मिलती है जिनसे आप एफर्टलेस क्लीनिंग इजीली कर सकते हो। तो जिन जगहों पर आप लोगों के हाथ नहीं जाते वहां पर इजीली जाकर डस्ट को रिमूव कर देता है। तो फिर सारा काम खत्म होने के बाद तुम फिल्टर निकाल के उसको इजीली क्लीन कर सकते हो। तो तुम इस वैक्यूम गन को एक बार चार्ज करने के बाद लगातार 20 मिनट तक यूज कर सकते हो। तो दोस्तों ये वैक्यूम क्लीनर तो मुझे काफी यूजफुल लगा। आपको कैसा लगा वो आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताना। अगर आपको ये बाय करना है तो इसका बाय लिंक आपको मेरी बायो में मिल जाएगा।